दोस्तों ट्रेन में सफर करते हुए आपने अक्सर देखा होगा कि आपकी ट्रेन को स्टेशन से पहले कुछ दूरी पर रोक दिया जाता है। जब ट्रेन स्टेशन को छोड़ देती है तब वह ऑटोमेटिक सिग्नल के अकॉर्डिंग चलती है, लेकिन जब वह स्टेशन के पास पहुंचती है तब वह होम सिग्नल के अनुसार चलती है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि होम सिग्नल क्या होते हैं और काम कैसे करते हैं और इन्हें बनाने की जरूरत क्यों पड़ी। सारी बातों को जानेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर दे दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों जब ट्रेन स्टेशन के पास पहुंचने वाली होती है तो पहले अप्रोच सिग्नल को होम सिग्नल बोला जाता है, क्योंकि अगर हम स्टेशन को एक होम की तरह कंसीडर करें तो उस होम में इंटर करना है या नहीं यह होम सिग्नल डिसाइड करता है। यह सिग्नल स्टेशन मास्टर के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। दोस्तों जब ट्रेन स्टेशन से पहले होती है तो वहां एक या दो ट्रैक होते हैं, लेकिन जब वह स्टेशन पर पहुंचने वाली होती है तो वह ट्रैक वहां के प्लेटफॉर्म के अकॉर्डिंग 2, 3, 4, 5 या उससे अधिक लाइन में बढ़ जाते हैं। ट्रेन को किस रूट से होकर किस प्लेटफॉर्म पे जाने देना है, इसके लिए होम सिग्नल बनाया गया है, जिसका कंट्रोल स्टेशन मास्टर को दिया गया है। दोस्तों ऑटोमेटिक सिग्नल ट्रेन के चलने के अकॉर्डिंग अपने एस्पेक्ट को चेंज करते हैं, लेकिन होम सिग्नल को मैनुअली कंट्रोल किया जाता है। होम सिग्नल में 4 तरह की लाइट जलती हैं। पिक्चर में जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक होम सिग्नल है। इसके नीचे 3 लाइट दिए गए हैं और साइड में भी लाइट दिया गया है। नीचे की 3 लाइट में रेड लाइट जलने का मतलब है कि ट्रेन को उस होम सिग्नल से पहले रुकना है, क्योंकि उस टाइम स्टेशन पर कोई भी प्लेटफॉर्म उसके लिए खाली नहीं होगा। ग्रीन लाइट जलने का मतलब है कि ट्रेन मेन लाइन से होते हुए अपनी फुल स्पीड में स्टेशन को पार कर सकती है। दोस्तों येलो लाइट जलने के 2 कंडीशन होते हैं। पहला कंडीशन येलो लाइट और उसके साइड में लगा व्हाइट लाइट, जिसे कि रूट इंडिकेटर बोला जाता है, एक साथ जलाया जाता है। रूट इंडिकेटर यह बताते हैं कि ट्रेन को किस रूट से होकर किस प्लेटफॉर्म पे जाना है। दोस्तों रूट इंडिकेटर को हमेशा येलो लाइट के साथ जलाया जाता है, क्योंकि येलो लाइट जलने का मतलब ट्रेन की स्पीड को कम रखना है। आरआरआई पैनल से जब स्टेशन मास्टर रूट इंडिकेटर को जलाता है तब रूट ऑटोमेटिक सेट हो जाते हैं कि किस लाइन से होकर ट्रेन को जाना है। जब ट्रेन को मेन लाइन से होते हुए प्लेटफॉर्म पे जाना होता है तब ओनली येलो लाइट को जलाया जाता है, जिसका मतलब स्पीड को कम रखते हुए आगे बढ़ना है। दोस्तों ये होम सिग्नल बिना रूट इंडिकेटर के भी हो सकते हैं। लूप लाइन या डायरेक्शन चेंज करने की जरूरत ना हो वहां ओनली येलो या ग्रीन लाइट देकर ट्रेन को पास करा दिया जाता है। इस वीडियो में आपने होम सिग्नल के बारे में जाना। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।